जय श्री राम। कल हम लोगों ने राम रूप से जीव मात्र की वंदना तक का हमने पढ़ा था। आज हम लोग पढ़ेंगे तुलसीदास जी की दीनता और राम भक्तिमय कविता की महिमा। दोहा संख्या नंबर 7। ग्रह भेषज जल पवन पट पाई कुजोग सुजोग होई कुभस्तु सुभस्तु जग लखई सुलक्षण लो। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। बाबा कहते हैं ग्रह, औषधि, जल, वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर एवं विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख दुहु नाम भेद विधि किन्हा। शशि शोषक पोषक समुझी जग जस अपजस दिनहा। बाबा कहते महीनों के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा को बढ़ाने वाला, दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत सकल संग्राम में जानी। बंदउ सबके पद कमल सदा जोरी जुग पानी। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम में जानकर मैं उन सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व बंदउ किन्नर रजनीचर कृपा करहूँ अब सर्व। बाबा कहते हैं देवता, दैत्य, मनुष्य, नाग, पंछी, प्रेत, पितर, गंधर्व, किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। आकर चारि लाख चौरासी, आकर 4 लाख 84 जाति जीव जल थल नभ बासी। सिये राम मैं सब जग जानी, करऊँ प्रणाम जोरी जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वेज, अंडज, उद्दिज और जरायुज जीव जल, पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जानि कृपा कर किनकर मोहू, सब मिली करहु छाड़ी छल छोहू। निज बुद्धि बल भरोस मोही नाही, ताते विनय करो सब पाही। मुझको अपना दास समझकर जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चहऊँ रघुपति गुण गाहा, लघुमति मोरी चरित अवगाहा। सूझना एकहु अंग उपाऊ, मन मति रंग मनोरथ राऊ। बाबा कहते हैं कि मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेश मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंकाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मति अति नीच ऊंची रुचि आछी,
चाहिए अमीय जग जुरई न छाछी। छमी हई सज्जन मोरी ठिठाई, सुनहि बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, परंतु जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बच्चों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कह तो तेरी बाता, सुनहि मुदित मन पितु अरु माता। हसी हई कूर कुटिल कुविचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कबि न केहि लागन नीका, सरस दो अथवा अति फीका। जे पर भनिति सुनत हर्षाहि, ते बर पुरुष बहुर जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता करो। अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम और जगत में बहुत नहीं हैं। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे निज बाड़ी बढ़ई जल पाई। सज्जन सकृत सुन सिंधु सम कोई, देखी पूर विधु बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। भाग छोट अभिलाषो बड़, करऊ एक विश्वास। पेहि सुख सुनि सुजन सब, हल करी अहि उपहास। सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु से दशरथ अजिर बिहारी। मेरा भाग्य छोटा है, इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। खल परिहास होई हित मोरा, काक कहई कल कंठ कठोरा। हसहि बकदादुर चातक कहई, हसहि मलिन खल बिमल बत कहई। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोय तो कठोर ही कहा करते हैं। जैसे बगुले हंस को और मेंढक पपीहों को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबित रसिक न राम पद नेहु, तिन कहि सुखद हास रस एहु। भास भनिति भोरी मति मोरी, हंसिबे लोग हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद और हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरा मेरी बुद्धि भोली है, इसमें यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीति न समुझी की, तिनहि कथा सुनी लागहि फीकी।
हरिहर पद रति मति न कुतर की तिन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है ना अच्छी समझ है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि और श्री भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है, जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि और हर में भेद की या उच्च नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगति भूषित ज्यों जानी, सुनहि सुजन सस सराहिय सुबानी। कभी ना हो नहीं बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय।